गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम पढ़ेंगे शॉर्ट साउंड ऑफ ए। क्या पढ़ेंगे? शॉर्ट साउंड ऑफ ए। लाइक एज MAD मैड, मैड मीन्स पागल। PAN पैन, पैन मीन्स कढ़ाई। CAN कैन, कैन मीन्स सकना। LAD लैड, लैड मीन्स युवक। FLAG फ्लैग, फ्लैग मीन्स झंडा। MAP मैप, मैप मीन्स मानचित्र। CAT कैट, कैट मीन्स बिल्ली। CAR कार, कार मीन्स कार। FAT फैट, फैट मीन्स मोटा। RAIN रेन, रेन मीन्स बारिश। CAN कैन, कैन मीन्स सकना। फिर HAT हैट, हैट मीन्स टोपी। PAIN पेन, पेन मीन्स दर्द। TAP टैप, टैप मीन्स नल। DAD डैड, डैड मीन्स पिता। DAD डैड, डैड मीन्स पिता। MAN मैन, मैन मीन्स आदमी। FAN फैन, फैन मीन्स पंखा। CAKE केक, केक मीन्स केक। ANT एंट, एंट मीन्स चींटी। VAN वैन, वैन मीन्स मोटर गाड़ी। और BAG बैग, बैग मीन्स बस्ता। JAM जैम, जैम मीन्स जैम।